क्या होगा अगर आप 50 साल तक रोज अपनी उंगलियों की हड्डियां चटकाते रहो? तो आपके पेरेंट्स ने भी आपसे कभी ना कभी ये मना करा ही होगा कि उंगलियों की हड्डियां मत चटकाया करो, इससे तुम्हें अर्थराइटिस हो जाएगा। ऐसा ही एक रिसर्चर डॉक्टर डोनाल्ड की मम्मी ने भी उनसे कहा था कि अगर वो रोज अपनी उंगलियों को ऐसे ही चटकाते रहेंगे तो एक दिन उनको अर्थराइटिस हो जाएगा। और इसी वजह से अपनी मम्मी को रॉन्ग प्रूफ करने के लिए वो रोज अपनी लेफ्ट हैंड की उंगलियों को चटकाते थे और राइट हैंड की उंगलियों को वैसे ही रहने देते थे, और उन्होंने ऐसा 50 सालों तक किया था। लेकिन जब भी वो अपने दोनों हाथों का एक्सरे निकलवाते थे तो उन दोनों में कोई फर्क नहीं होता था। और इस रिसर्च के पीछे उनके एफर्ट को देखते हुए 2009 में उनको आईजी नोबेल अवार्ड भी मिला था। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव, अगर 1 ग्राम भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना। और अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी।